यू नो विद दिस हैक ना आप घर पर ये अमेजिंग सा क्रिस्पी टैको शेल बना सकते हो जस्ट टू मेक दिस डेलिशियस नो अनियन नो गार्लिक मेक्सिकन टैकोस। सो फर्स्ट हम इसका डो रेडी करेंगे। नो मेक श्योर योर डो सुपर स्टिफ एंड लेट दिस रेस्ट फॉर एटलीस्ट 20 मिनट्स। मीनवाइल हम राजमा का स्टफिंग बनाएंगे। स्टार्ट बाय सॉटिंग द कोरिएंडर स्टेम्स, चिली पाउडर, टोमेटो प्योरी एंड ऑल द अदर सीजनिंग्स मेंशन। फिर इसमें ऐड करेंगे प्रेशर कुक किया हुआ राजमा। नाउ कुक दिस कंप्लीटली एंड लेट दिस कूल। अब वो क्रिस्पी टैको शेल्स बनाने के लिए ना जस्ट कीप अ फ्यू थिंग्स इन माइंड। मेक श्योर यू रोल दिस रियली थिन। इसे फोक से अच्छे से प्रिक करना एंड जस्ट कुक दिस फॉर अबाउट 2 मिनट्स। इसे इमीडिएटली निकालेंगे, कीप दिस ऑन अ क्लॉथ और अ टिश्यू पेपर एंड इसे बेलन की मदद से ऐसे शेप देंगे। एड फिलिंग ऑफ योर चॉइस एंड यू हैव मेड द मोस्ट अमेजिंग जैन मेक्सिकन टैकोस एट होम।